दोस्तों अक्सर गैस गीजर की नोब को निकालते समय वो टूट जाती हैं। अभी आप वीडियो में देखिए कैसे इन नोब को आसानी से निकाला जा सकता है। आपको एक स्क्रू ड्राइवर लेना होगा और उसको इस प्लास्टिक वाली नोब के बिल्कुल नीचे की तरफ उसे लगाकर हमें स्क्रू ड्राइवर को नीचे की तरफ झुकाना है और नोब अपने आप ऊपर निकल आएगी। अगर वो नोब नहीं निकल पा रही तो आप एक स्क्रू ड्राइवर या कुछ अन्य औजार लेकर उसे स्क्रू ड्राइवर के नीचे रखिए और नोब को आसानी से निकाल लीजिए। इस तरीके से अगर आप नोब निकालेंगे तो वो टूटेगी नहीं। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।